अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज मेरे पास एक कलर कंपनी के वूफर है। इनमें फ़ॉल्ट ये है कि जब भी हम इनको चलाते हैं तो उस वक्त इसमें इसकी जो बेस है वो काम नहीं करती। जो इसके साइड वाले जो स्पीकर हैं वो काम करते हैं, वो चलते हैं, जो कि इसकी ये बेसर है वो काम नहीं करता। और अब हम इसको ओपन करेंगे और फिर चेक करेंगे कि इस हमारे जो बेसर है इसमें क्या फ़ॉल्ट है, क्या इसके स्पीकर जो बेसर है वो ख़राब है, या इसका सर्किट है उसमें कोई फ़ॉल्ट है, क्या इसके ट्रांजिस्टर वगैरह ख़राब हो गए हैं या कोई वायर वगैरह जल गई है। मेरा नाम है मोहम्मद मुदस्सिर अली खोखर और आप देख रहे हैं MeTV9। जिन दोस्तों ने अभी तक MeTV9 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल के बटन को दबा दें ताकि हर इस तरह की आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहे। तो अब मैं आपको ये चलाकर चेक करा देता हूँ। तो आप सुन सकते हैं इसमें छिनकार आ रही है और बेस इसकी नहीं काम कर रहे। तो अब हम ओपन करते हैं तो आप ये देख सकते हैं ये इसकी बेसर की वायर है, जो कि इसका बेसर स्पीकर है। तो ये आप जैसे इसका ये जैक उतार दिया मैंने, और उसके बाद इसका ये वाला जैक है जो आगे हमारा फ्रंट के ऊपर जा रहा है, ये भी मैंने उतार दिया। और ये हमारा अब एरिया बिल्कुल अलग हो चुका है। ठीक है जी। तो ये आप इसका देख सकते हैं सर्किट। ठीक है जी। दो इसके यहाँ पर ट्रांजिस्टर हैं और दो इसके यहाँ पर हैं। ठीक है जी। और अब हम इसका जो कि हमारा सबसे पहला जो काम होता है वो हम इसके वोल्टेज चेक कर लेते हैं कि क्या हमारे ये जो इसके ट्रांजिस्टर हैं ये जो, ठीक है जी, और उसके बाद ये दो, इनके ऊपर क्या इसके वोल्टेज वगैरह भी आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, इन कैपेसिटरों के ऊपर हमारे करंट वगैरह आ रही है कि नहीं आ रही। तो सबसे पहले तो हम वो चेक करते हैं। तो हमारे इस कैपेसिटर के ऊपर इसके ठीक वोल्टेज आ रहे हैं, और ये देख सकते हैं इस IC के ऊपर भी हमारे सही वोल्टेज आ रहे हैं। ठीक है जी। इसके ऊपर भी ठीक वोल्टेज आ रहे हैं। ये दो जो दोनों हैं हमारे, ये हमारे हैं छोटे स्पीकरों के लिए। ठीक है जी, जो हमारे बेसर के साइड पर होते हैं। तो आप देख सकते हैं इन कैपेसिटरों के ऊपर हमारे वोल्टेज ही नहीं आ रहा है। ठीक है जी। तो ये
अब हमने इसका चेक ये करना है कि ये जो हमारे कैपेसिटर हैं इनके ऊपर इसकी वोल्टेज तो जा रही है और ये हमारी इस सप्लाई से होकर जा रही है। तो ये आप देख सकते हैं, ये हमारे इन कैपेसिटरों को यहाँ से वोल्टेज जा रहे हैं। ये इनके 2 फ्यूज़ लग रहे हैं। ठीक है जी। तो अब हम इनके सी वोल्टेज चेक करेंगे, क्या हमारी सप्लाई तो नहीं ख़राब, जो हमारे 17 वोल्टेज दे रहे और दूसरे हमारे बेसर के अलहदा वाले जो वोल्टेज वो नहीं दे रहे। तो अब हम इसके ये वोल्टेज चेक करते हैं एसी। तो ये आप देख सकते हैं, जो हमारे 13 वोल्टेज हैं वो आ रहे हैं, सप्लाई दे रही है। जब इसके साथ इसके कैपेसिटर और रेक्टिफायर लगते हैं तो उस वक्त इसके 17 वोल्टेज हो जाते हैं। ठीक है जी। और ये हमारे दूसरे वोल्टेज, ये आप देख सकते हैं, ये 27 वोल्टेज इसके आ रहे हैं। ठीक है जी। और यही वोल्टेज हमारे इन कैपेसिटरों के ऊपर नहीं जा रहे। ठीक है जी। तो अब हम इन फ्यूज़ के आगे भी चेक कर लेते हैं, क्या हमारे किसी फ्यूज़ कोई मसला तो नहीं है। ये फ्यूज़ तो ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं, ये हमारे फ्यूज़ काम नहीं कर रहे। फ्यूज़ के इन तरफ इस तरफ वोल्टेज हैं। ठीक है जी। और इस तरफ इसके वोल्टेज ही नहीं है। तो ये हमारे फ्यूज़ ख़राब है। अब हम ये लगाएंगे और इंशाल्लाह हमारा जो बेसर का मसला है वो हल हो जाएगा। फ्यूज़ मैंने लगा दिए जी, और ये आप देखिए इनको मैंने सोल्ड भी कर दिया। तो अब हम इसके वोल्टेज चेक करते हैं। सुराख हो जाता। तो ये देख सकते हैं, यहाँ पर हमारे 16-17 वोल्टेज ये आ रहे हैं। ये तो पहले भी हमारे आ रहे थे। और ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर अब इसके 36 वोल्टेज आ रहे हैं। ठीक है जी। अब और आप देख सकते हैं, अब इन ट्रांजिस्टरों के ऊपर भी हमारे वोल्टेज आ रहे हैं। ठीक है जी। तो अब हमारे बेस काम करेगी, और अब मैं फिटिंग करके आपको चेक करा देता हूँ चलाकर। तो आज की थी हमारी ये वाली वीडियो। अगर पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़।